बालाजी कैसे बना इंडियंस का फेवरेट चिप्स ब्रांड। बालाजी की वेफर्स पहले थिएटर्स के लिए बनी थी, लेकिन बाद में इसे मार्केट में उतारा गया। लेकिन उस समय लेज जैसी बड़ी कंपनियां मार्केट में पहले से ही मौजूद थी, जिन्होंने वेस्टर्न फ्लेवर्स लॉन्च किए थे। वहीं बालाजी ने ऑथेंटिक इंडियन फ्लेवर लॉन्च किए और इतना ही नहीं, वेफर्स के साथ नमकीन्स भी लॉन्च किए और हर स्टेट के टेस्ट के हिसाब से भी फ्लेवर्स बनाए। आज बालाजी 25 देशों में अपना माल एक्सपोर्ट करती है। वैसे आपको कौन सी ब्रांड के चिप्स पसंद है? कमेंट में जरूर बताना।